दोस्तों, क्या आपके भी फोन से आवाज नहीं आ रहा है और आपकी प्रॉब्लम आ रहा है कि आपके फोन से आवाज आखिर क्यों नहीं आ रहा है? आपने हर एक सेटिंग यहाँ पे सही कर रखा है, फिर भी आपके फोन से आवाज नहीं आ रहा है, कौन कॉल मिला रहा है आपको पता नहीं लग रहा है। तो इस वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि आपकी प्रॉब्लम होने वाली सोल्व। तो आपको सर बॉक्स के अंदर सेटिंग के अंदर डू नॉट डिस्टर्ब की एक सेटिंग आपको देखने को मिल जाती है, जो कि हर एक एंड्रॉइड फोन के अंदर होती है। तो आपको सिंपली कई बार क्या होता है, ये यहाँ से ऑफ हो जाती है और नीचे से ऑन हो जाती है, जिससे कि आपके पास कोई कॉल मिलाता है तो आपको पता नहीं लगता है, या फिर आपके फोन में से आवाज नहीं आती है। ठीक है, तो आपको सिंपली इसको डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग को यहाँ पे ऑन कर लेना है, आपके फोन में आवाज आना स्टार्ट हो जाएगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि आप लोगों की लाइक सब्सक्राइब हमारे कभी तक हौसला बढ़ाता है। तो कमेंट आप जरूर करें।